अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबह सुबह जब हम ड्यूटी आते थे तो मैं एक्सप्रेसो आपको दिखाता हूँ, WMF 1200 कॉफ़ी मशीन का। ये इसका एक्सप्रेसो है। पहले पहले जब मैं पीता था ये तो बहुत कड़वा लगता था, बहुत कड़वा। तो अभी इसकी आदत हो गई है, तो अब इसके बिना चलता ही नहीं है। जब भी सुबह आता है ये ज़रूरी चाहिए।